हेलो बच्चों, कैसे हैं आप। स्वागत है सभी बच्चों का मेरे चैनल पे। वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है पिंकी सिंघल और हम कर रहे हैं फोनिक्स में हम कर रहे हैं कुछ साउंड्स, कुछ इनिशियल और हमारे फाइनल ब्लेंड्स कर रहे हैं बेटा। तो क्या है हमारा आज का साउंड देख लेते हैं। पीएच हमें क्या साउंड देता है वो हम देख लेते हैं बेटा। पीएच देता है हमें फ का साउंड, फ का साउंड। ओके, पीएच यानी हमेशा ये कॉम्बिनेशन हम इसको कभी तोड़ेंगे नहीं, इसको हम हमेशा फ की तरह पढ़ेंगे। फ फ फ। ठीक है, तो वर्ड्स देख लेते हैं बेटा। फ ओ कौन सा वर्ड है? वी सी ई। तो ई साइलेंट है, ओ अपना लॉन्ग साउंड दे रहा है। तो कैसे पढ़ेंगे? फ ओ फोन। और इसमें जब सिलेबल डिवीजन करेंगे तो ये हमारा वॉवल, ये कॉन्सोनेंट, ये वॉवल। तो हम इसको कहाँ से ब्रेक करेंगे? यहां से। तो फ ओ फो च ओ टो, फोटो। साइन। उसके बाद फ ए फेज। ओके, ये क्या है बेटा? ई हमारा साइलेंट है इसमें लास्ट में, और दो वॉवल्स के बीच में जब एस होता है तो वो ज का साउंड देता है। तो फेज। ओके, फ्र आर जुड़ गया तो ये ब्लेंड बन गया फ और र का। फ्र ए फ्रेज। ओके, उसके बाद च ल ई टेली, फ ओ फोन। ये देखिए फोन VCE वर्ड्स है। और इसमें बेटा हम कैसे करेंगे? ये हमारा वॉवल, ये हमारा कॉन्सोनेंट और ये है हमारा वॉवल। फाइन। तो इसमें हम कैसे ब्रेक करेंगे? सिलेबल डिवीजन में इसको ऐसे ब्रेक करेंगे। फाइन। और यहाँ पे है तो ये इसके साथ जाएगा तो ये ई ओपन हो जाएगा। टेह ली ई यहाँ पे ओपन हो जाएगा तो टेह ली फोन, टेलीफोन। फाइन। इसी तरह से इसमें भी जब बेटा हम सिलेबल डिवीजन करेंगे तब हमें पता चलेगा ये ओपन है या क्लोज है, तो उसके अकॉर्डिंगली पढ़ेंगे। तो अभी हम पीएच का साउंड कर रहे हैं, ये सीखेंगे हम सिलेबल डिवीजन में। तो टेलीफोन हो गया। उसके बाद ली फ एंट एलिफेंट। फाइन। नेक्स्ट ग्राफ। ठीक है, उसके बाद अल्फा अल्फाबेट। ओके, अल्फाबेट। उसके बाद डॉल इन डॉल्फिन। फाइन। तो FPH हमें सब वर्ड्स में फ का साउंड दे रहा है। कौन सा साउंड? फ। ओके, तो ये हमने याद रखना है कि PH हमें कौन सा साउंड देता है? फ का। तो वर्ड्स एक बार दोबारा रीड कर लेते हैं। फोन, फोटो, फेज, फ्रेज, टेलीफोन, एलिफेंट, ग्राफ, अल्फाबेट और डॉल्फिन। है? तो इनमें पीएच हमें कौन सा साउंड दे रहा है बेटा? फ का साउंड दे रहा है, फ का साउंड। ओके, तो ये थे वर्ड्स बेटा। इन्हें अच्छे से रीड करिए, लिखने की प्रैक्टिस करिए बेटा। मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले साउंड के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।